सो गाइस जैसा कि आपको बताया था कि BMW जो दिल्ली में मोमोज़ वाले हैं, तो हम वहाँ पर आए हैं। तो आपको ये मोमोज़, हमने चिकन मोमोज़ ट्राई करने के लिए ऑर्डर किया है। तो जल्दी से आपको दिखाते हैं क्या फीलिंग है इसके अंदर। पहले फीलिंग दिखाते हैं भाई। फीलिंग तो भाई बिल्कुल सही लग रही है, बढ़िया सी। तो उसकी मेयोनीज़ आई है, और चटनी आई है, और जो मोमोज़ की चटनी है वो आई है। तो हम जल्दी से खा के देखते हैं और आपको बताते हैं क्या टेस्ट है। बढ़िया। जो मोमोज़ की फीलिंग है बहुत ज़्यादा तगड़ी है भाई, बहुत ज़्यादा बढ़िया चिकन का टेस्ट है, मज़ा आ गया।